हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ग्रेविटी ऑफ नेचर। सबसे पहले आप सभी को हैप्पी होली, होली की हार्दिक शुभकामनाएं। चलो आज वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है होली का कलर हटाने का आसान उपाय। होली का जो कलर रहता है ना, अगर चेहरे पे एक बार लग जाए, चेहरे पे, बालों पे, नाखूनों पे, होठों पे, तो बहुत ही दिक्कत होती है उसे निकालने के लिए। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम उपयोग में करेंगे ठंडे पानी का इस्तेमाल करेंगे। ध्यान रखिए, ठंडे पानी से ही अपने चेहरे को साफ़ करिएगा। उसके बाद एक कॉटन लीजिए, कॉटन में नारियल का तेल लगाकर हल्के हल्के हाथों से अपने चेहरे पर स्क्रब कीजिए। फिर एक बड़ा चम्मच नींबू, बेसन और दूध मिलाकर पेस्ट बनाइए और 15 मिनट तक अपने फेस पर लगा कर रखिए। उसके बाद एक हल्के गुनगुने पानी से अपने फेस को वॉश कर लीजिए। फिर एक और चीज़ है खीरा। खीरा का रस भी बहुत उपयोगी है। तो खीरे का रस और उसमें गुलाब जल और नींबू का रस डालकर पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। इससे भी आपके चेहरे का जो कलर है वो, मतलब होली का जो कलर है वो निकल सकता है। फिर बात करते हैं हेयर की, बालों की। तो बालों का कलर हटाने के लिए हमें मास्क की ज़रूरत पड़ेगी, हेयर मास्क की। तो हेयर मास्क बनाने के लिए मेथी का दाना को दही में मिलाकर पेस्ट बना लें और इससे बालों पर मास्क की तरह लगाएं और 1 घंटे तक लगा के रखें और 1 घंटे बाद शैम्पू कर लें। जो ये जो मास्क है ना, ये आपके कलर, जो होली का जो कलर चढ़ेगा उसको, उससे बालों को डैमेज होने से बचाने में बहुत ही सहायता करेगा, मतलब ये जो हेयर मास्क है। तो मेथी के दाने को दही में मिलाकर पेस्ट बनाकर बालों में हेयर मास्क लगा सकते हैं आप ये। और फिर नेल पेंट, अगर आपको होली खेलना है तो नेल्स को बचाने के लिए सबसे पहले आप नेल पेंट लगा लीजिए। इससे कलर नहीं चढ़ेंगे आपके नेल्स में। और होठों के लिए अगर होली खेलने जाना है तो होठों में पहले वैसलिन का उपयोग करिए, वैसलिन लगा के होली खेलने जाएं। तो फ्रेंड, आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।